हेलो गाइस, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल रूपक क्यूब सॉल्व में आप सब लोगों का स्वागत है। मैं आया हूँ आप लोगों के लिए रूबिक्स क्यूब कैसे क्यूब पैटर्न बनाए वो हम अभी आप लोगों को दिखाएंगे। तो चलो भाई लोग बात खत्म करके चलते हैं आगे, पैटर्न अप्लाई करते हैं। ठीक है भाई, तो देखिए ये बैक यू बी बैक ये प्यार क्या है जिगर मुश्किल बड़ा सकता नहीं यू बैक कहना कोई भी खबर जिद पे अड़ा है बी बैक डी बैक आर से खाए यू बैक। तो देख ही सकते हो भाई लोग क्यूब पैटर्न जो है वो बन चुके हैं। और जो हमारे वीडियो देख ले प्लीज वीडियो को लाइक एंड सब्सक्राइब करो।